Good morning students, here is a lesson number 10, respiration in organisms. One day Bujo was eagerly waiting to meet his grandparents who were coming to the town after a year. He was in a real hurry, as he wanted to receive them at the bus stop. He ran fast and reached the bus stop in a few minutes. He was breathing rapidly. His grandmother asked him why he was breathing so fast. Bujo told her that he came running all the way. But the question got stuck in his mind. He wondered why he running makes a person breathe faster. The answer to Bujo's question lies in understanding why we breathe. Breathing is a part of respiration. Let us learn about respiration. एक दिन बूझो को अपने ग्रैंड पेरेंट्स को लेने जाना था टू द टाउन आफ्टर ईयर, एक साल बाद. ही वॉज इन अ रियल हरी, वो काफ़ी जल्दी में था. तो वो बस स्टॉप को वो जैसे ही रिसीव एट द बस स्टॉप, उन्हें बस स्टॉप पर लेने गया. ही रैन फास्ट एंड रीच द बस स्टॉप इन अ फ्यू मिनट्स. और वह काफ़ी मतलब दौड़ता हुआ रश में था. सो उसकी ब्रीथ जो थी एकदम से रैपिडली बढ़ गई थी. तो ग्रैंड मदर ने उसे पूछा कि तुम्हारी ब्रीदिंग इतनी फास्ट क्यों है. तो बुजो ने कहा कि मैं ऑल द वे दौड़ते हुए आ रहा हूँ, रनिंग करते हुए आ रहा हूँ, इसलिए ऐसा हो रहा है. बट द क्वेश्चन गॉट स्टक इन हिज माइंड, और ये क्वेश्चन उसके दिमाग में रह जाता है और वो सोचता रहता है कि रनिंग करने से एक पर्सन की ब्रीथ जो है वो इतनी फास्ट क्यों हो जाती है. सो बुजो क्वेश्चन लाइज इन अंडरस्टैंडिंग वाई वी ब्रीथ. अब उसे ये क्वेश्चन दिमाग में आता है कि हम ब्रीथ क्यों करते हैं, क्योंकि ब्रीदिंग इज अ पार्ट ऑफ रेस्पिरेशन. लेट अस लर्न अबाउट रेस्पिरेशन. वाई डू वी रेस्पायर. In chapter 2, you learned that all organisms are made of a small microscopic units called cells. हमने chapter 2 में पढ़ा था कि सारे microscopic जो organism होते हैं, small organism होते हैं, वो सारे microscopic units के होते हैं. That is called cell. Cell is the smallest structural and functional unit of an organism. Each cell of an organism performs certain functions such as nutrition, transport, excretion and reproduction. To perform these functions, the cell needs energy. Even when we are eating, sleeping or reading, we require energy. But where does this energy come from? Means सारे cells जो organisms के हर कोई ना कोई certain function कोई perform करता है, such as nutrition है, transport है, excretion है, reproduction है. To perform these functions, the cell needs energy. ये सारे functions को perform करने के लिए cell को energy की ज़रूरत पड़ती है. Even when we are eating, जब हम खाते हैं, sleep करते हैं, means सोते हैं, read करते हैं, हमें energy की requirement होती है. But where does this energy come from? अब ये energy आती कहाँ से? Can you say why your parents insist that you should eat regularly? आपको पता है कि आपके parents हमेशा क्यों आपको टोकते रहते हैं कि आपको regularly खाना चाहिए, proper healthy food खाना चाहिए? The food has stored energy which is released during respiration. Food में जो energy stored होती है वो released कब होती है? जब हम respiration करते हैं तब. So therefore all organism respire to get energy from food. During breathing we breathe in air. You know that air contains oxygen. We breathe out air which is rich in carbon dioxide. The air we breathe in transported to all the parts of the body and ultimately to each cell. In the cells, oxygen in the air helps in the breakdown of food. The process of breakdown of food in the cell with the release of energy is called cellular respiration. Cellular respiration takes place in the cells of all organisms. जब लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है उसे एनर्जी मिलती है फूड से. जब हम ब्रीथ करते हैं, हम एयर में वी ब्रीद इन एयर. यू नो दैट एयर कंटेंट्स ऑक्सीजन, और एयर में ऑक्सीजन होता है. वी ब्रीद आउट, जब हम ब्रीद आउट करते हैं तो हमारे एयर में से कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो रिमूव होती है. सो उसमें से निकलती है. द एयर वी ब्रीद इन द ट्रांसपोर्टेड टू ऑल द पार्ट्स ऑफ द बॉडी. और एयर जो है हमारे बॉडी के सारे पार्ट्स में ट्रांसपोर्ट करती है जब हम ब्रीथ करते हैं तब. और अल्टीमेटली ईच सेल तक, एक एक सेल तक वो पहुंचाती है. इन द सेल ऑक्सीजन इन द एयर हेल्प्स द ब्रेकडाउन ऑफ फूड. और एयर जो है वो फूड को ब्रेकडाउन करने में हेल्प करती है. द प्रोसेस ऑफ ब्रेकडाउन ऑफ फूड इन द सेल विद द रिलीज ऑफ एनर्जी इज कॉल्ड सेलुलर रेस्पिरेशन. और इस प्रोसेस को जो कि वो फूड को ब्रेकडाउन करती है सेल में और उससे जो एनर्जी रिलीज होती है, दैट इज़ कॉल्ड सेलुलर रेस्पिरेशन. और उसे हम सेलुलर रेस्पिरेशन कहते हैं. सेलुलर रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इन द सेल ऑफ ऑर्गेनिजम्स. सेलुलर रेस्पिरेशन जो होता है वो ऑर्गेनिज्म में, सेल्स ऑफ ऑल ऑर्गेनिजम्स में रेस्पिरेशन होता है. इन द सेल्स ऑफ फूड ग्लूकोज इज ब्रोकन डाउन इन टू कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर यूजिंग ऑक्सीजन. जब सेल में फूड में जो ग्लूकोज होता है वो जब ब्रोकन डाउन होता है कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से एंड वाटर यूजिंग ऑक्सीजन. व्हेन ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज अकर्स विद द यूज ऑफ ऑक्सीजन इट इज़ कॉल्ड एरोबिक रेस्पिरेशन. जब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है
with the help of oxygen, it is called aerobic respiration. Food can also be broken down without using oxygen. Food broken down भी होता है बिना ऑक्सीजन के. This is called anaerobic respiration. Breakdown of food releases energy. और food को break down करने से हमें energy release होती है हमारी body में. So glucose upon in the presence of oxygen. So carbon dioxide plus water plus energy. You should know that there are some organisms such as yeast that can survive in the absence of air. Yeast जैसे भी organisms हैं जो कि air के absence में भी survive कर जाते हैं. They are called anaerobes. They get energy through anaerobic respiration. In the absence of oxygen, glucose breaks down into alcohol and carbon dioxide as given below. So glucose in the absence of oxygen, alcohol plus carbon dioxide plus energy. सो ऐसे जिससे हमें एनारोबिक रेस्पिरेशन से इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, जब ऑक्सीजन नहीं होता, ग्लूकोज नहीं होता, वो ब्रेक डाउन करता है इनटू अल्कोहल एंड कार्बन डाइऑक्साइड एज द गिवन बिलो. हियर इज द नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 109. यीस्ट आर सिंगल कॉल्ड ऑर्गेनिजम्स. दे रेस्पायर एनारोबिकली एंड ड्यूरिंग दिस प्रोसेस यील्ड अल्कोहल. दे आर देयरफॉर यूज्ड टू मेक वाइन एंड बियर. इसी वजह से वो वाइन और बियर को प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है. आर मसल सेल्स कैन ऑल्सो रेस्पायर एनारोबिकली बट ओनली फॉर अ शॉर्ट टाइम. शॉर्ट टाइम के लिए. वेन देर इज अ टेम्पररी डिफिशियंसी ऑफ ऑक्सीजन ड्यूरिंग हैवी एक्सरसाइज, फास्ट रनिंग, साइकिलिंग, वॉकिंग फॉर मेनी आवर्स और हैवी वेट लिफ्टिंग, द डिमांड फॉर एनर्जी इज हाई. और एनर्जी की जो डिमांड होती है वो हाई हो जाती है. बट द सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन टू प्रोड्यूस द एनर्जी इज लिमिटेड. देन एनएरोबिक रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इन द मसल सेल्स टू फुलफिल द डिमांड ऑफ एनर्जी. और एनएरोबिक रेस्पिरेशन जो है वो मसल के सेल्स को एनर्जी फुलफिल करने में हेल्प करता है. सो ग्लूकोज इन मसल इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी. इसीलिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है. Have you ever wondered why you get muscle cramps after heavy exercise? The cramps occur when muscle cells respire anaerobically. The partial breakdown of glucose produces the lactic acid. The accumulation of lactic acid causes muscle cramps. We get relief the cramps after hot water bath or a massage. Can you guess why it is so? Hot water bath or massage improves circulation of blood. As a result, the supply of oxygen to the muscle cells increases. The increase in the supplies of oxygen result in the complete breakdown of lactic acid into carbon dioxide and water. जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारी बॉडी में मसल्स में क्रैम्प होता है जिससे हमें बहुत दर्द करता है, क्योंकि जब वो पार्शियल ब्रेकडाउन होता है ग्लूकोज की वजह से बॉडी में लैक्टिक एसिड की कमी हो जाती है और इसी वजह से क्रैम्प प्रोड्यूस होता है. जब हम हॉट वाटर बाथ लेते हैं या मसाज करते हैं तब हमारी बॉडी में ब्लड अच्छे से सर्कुलेट होता है और इसी वजह से हमें क्रैम्प से मीन्स जो दर्द होता है हमारा वो बंद हो जाता है और मसल्स के सेल्स इंक्रीज होते हैं और धीरे धीरे ऑक्सीजन सप्लाई करता है पूरी बॉडी में. द इंक्रीज इन द सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन रिजल्ट इन द कम्प्लीट ब्रेकडाउन ऑफ लैक्टिक एसिड. और इसी वजह से लैक्टिक एसिड जो है वो ब्रेकडाउन हो जाता है इनटू कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. नाउ ब्रीदिंग. द नंबर ऑफ टाइम्स ऑफ पर्सन ब्रीज इन अ मिनट इज टर्म्ड एज ब्रीदिंग रेट. जब एक पर्सन कितनी रेट ब्रीथ करता है, एक मिनट में कितना ब्रीथ करता है, उस ब्रीदिंग रेट को, उस रेट को हम ब्रीदिंग रेट कहते हैं. ड्यूरिंग ब्रीदिंग इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन टेक्स प्लेस अल्टरनेटली. अ ब्रीथ मीन्स वन इनहेलेशन प्लस वन एक्सहेलेशन. वन इनहेलेशन प्लस एक्सहेलेशन, दैट इज कॉल्ड ब्रीथ रेट. Now this is holding breath. Bujo noticed that when he released his breath and after holding it for some time he had to breathe heavily. Can you tell him why is it so? Now here is a page number 111. On an average an adult human being at rest breathes in and out 15 to 18 times in a minute. During heavy exercise the breathing rate can increase up to 25 times per minute. While we exercise, not only do we breathe fast, we also take deep breaths and thus inhale more oxygen. जब हम एक्सरसाइज करते हैं नॉर्मली, जब ह्यूमन बींग्स 15 टू 18 टाइम्स मिनट इन एंड आउट करते हैं ब्रीथ, जब हम ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो ब्रीदिंग रेट हमारी 25 टाइम्स जो है पर मिनट इंक्रीज हो जाती है. जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हम ब्रीथ फास्ट करते हैं और डीप डीप ब्रेथ्स लेते हैं और ऑक्सीजन ज़्यादा इनहेल करते हैं.
So supplied to our cells, it speeds up the breakdown of food and more energy is released. Does this explain why do we feel hungry after a physical activity? जब हम रनिंग करते हैं या जब हम रनिंग करते हैं, कोई एक्सरसाइज करते हैं, तो ब्रीदिंग रेट जो है वो हमारी हमें कंप्लीट रेस्ट चाहिए होता है. और फ्रॉम और ज़्यादा ब्रीद करने से तो हमारे ग्लूकोज जो है वो ब्रेक डाउन हो जाते हैं और इसी वजह से हमें ज़्यादा हंगर मीन्स भूख लगती है. व्हेन यू फील ड्राउजी, डज योर ब्रीद रेट स्लो डाउन, डज योर बॉडी रिसीव सफिशेंट ऑक्सीजन. नाउ दिस इज फिगर पॉइंट टेन. फिगर 10.3 शोज द वेरियस एक्टिविटीज कैरिड आउट बाय अ पर्सन ड्यूरिंग अ नॉर्मल डे. वॉशिंग क्लोथ, स्लीपिंग, रीडिंग, रनिंग, लैडर पर स्टेयरकेस पर चढ़ना या लैडर पर चढ़ना या वॉक करना. वेरिएशन इन द ब्रीदिंग रेट ड्यूरिंग डिफरेंट एक्टिविटीज़. हर डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ में हमारे ब्रीदिंग में वेरिएशन होते हैं. कैन यू से इन विच एक्टिविटी द रेट ऑफ ब्रीदिंग विल बी स्लोएस्ट एंड विच इट विल बी द फास्टेस्ट. जब हम रीड करते हैं, बुक रीड करते हैं या स्लीप करते हैं तब हमारी स्लोएस्ट होती है, और जब हम रनिंग करते हैं या किसी लैडर पर चढ़ते हैं तो हमारी ब्रीदिंग फास्ट होती है. Now how do we breathe? Let us learn about the mechanism of breathing. Normally we take in air through our nostrils. When we inhale air, it passes through our nostrils into nasal cavity. From the nasal cavity, the air reaches our lungs through the windpipe. Lungs are present in the chest cavity. This cavity surrounded by ribs on the sides. A large muscular sheet called diaphragm forms the floor of the chest cavity. Breathing involves the movement of the diaphragm and the rib cage. हम ब्रीथ कैसे करते हैं? जब एयर को हमारे नॉस्ट्रल्स में हम इनहेल करते हैं तो इट पासेस थ्रू आर नॉस्ट्रल और नेसल कैविटी तक वो पहुंचता है. नेसल कैविटी से वो लंग्स पर जाता है और लंग्स के थ्रू वो विंड पाइप से चेस्ट कैविटी में जाता है. चेस्ट कैविटी से वो हमारे रिब्स और साइड्स और मस्कुलर शीट से डायफ्राग्राम तक पहुँचता है. और ब्रीदिंग इन्वॉल्व द मूवमेंट ऑफ द डायफ्राग्राम एंड द रिब केज. ड्यूरिंग इनहेलेशन रिब्स मूव अप एंड आउटवर्ड्स एंड डायफ्राग्राम मूव्स डाउन. This movement increases space in our chest cavity and air rushes into the air into the lungs. डायफ्राग्राम से वो ये जो मूवमेंट होती है, स्पेस होता है, वो इंक्रीज होता है, चेस्ट कैविटी में बढ़ता है और एयर जो है वो रश करता है लंग्स में. द लंग्स गेट फील्ड विथ एयर ड्यूरिंग एक्सहेलेशन. रिब्स मूव डाउन एंड इनवर्ड्स. और रिब्स जो है वो डाउन होते हैं और इनवर्ड्स होते हैं. वाई डायफ्राग्राम मूव्स अप टू इट्स फॉर्मर पोजिशन. और डायफ्राग्राम जो है वो फॉर्मर पोजिशन में अपवर्ड साइड में जाता है. दिस रिड्यूसेस द साइज ऑफ द चेस्ट कैविटी एंड एयर इज पुश्ड आउट. और चेस्ट कैविटी की जो साइज होती है वो कम होती है और एयर जो है वो पुश्ड आउट होती है ऑफ द लंग्स. दिस मूवमेंट्स इन आवर बॉडी कैन बी फेल्ट व्हेन वी ब्रीथ. ये सारी बॉडी के जो मूवमेंट्स होते हैं तब होते हैं जब हम ब्रीथ कर रहे होते हैं. नाउ हियर इज द नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 112. Now easily take a breath, keep your palm on the abdomen, feel the movement of abdomen. What do you find? After having learned that during breathing there are changes in the size of the chest cavity, children got involved in the chest expansion competition. Everyone was boasting that he could expand in the maximum. How about doing this activity in the class with your classmates? स्मोकिंग डैमेजेस लंग्स. स्मोकिंग इज ऑल्सो लिंक टू कैंसर, इट मस्ट बी अवॉइडेड. जब हम स्मोक करते हैं उससे लंग्स होते हैं और वो हमारे लंग्स को ख़राब कर देता है, उसे डैमेज कर देता है. नाउ दिस इज डायफ्राग्राम. जब एयर इसमें रू होती है तो रिब्स मूव आउट होते हैं, डायफ्राग्राम का जो शेप है वो चेंज होता है. जब एयर फोर्स करती है तब भी पम्प ऐसे जो चेस्ट कैविटी होती है वो थोड़ा कभी वो थोड़ा ऐसे जब एयर हम इनहेल करते हैं ऐसे हम इनहेल करते हैं तो हमारा चेस्ट कैविटी जो है वो थोड़ा ऐसे मींस क्रूड हो जाता है. और फिर जब हम एक्सहेल करते हैं तब वो थोड़ा ऐसे वाइड हो जाता है. सो मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग इन ह्यूमन बींग्स. जब एयर फोर्स्ड आउट होती है रिब्स मूव बैक, रिब्स मूव आउट,
रिब्स मूव आउट होती है और इसमें रिब्स मूव बैक होती है और डायफ्राग्राम मूव्स बैक। टू अंडरस्टैंड द एक्सपांशन ऑफ द लंग्स पुल द रबर शीट फ्रॉम द बेस डाउनवर्ड्स एंड वॉच द बलून्स। नेक्स्ट पुश द रबर प्लास्टिक शीट अप एंड ऑब्जर्व द बलून्स। डिड यू सी एनी चेंजेस इन द बलून्स? व्हाट डू द बलून्स इन द मॉडल रिप्रेजेंट? व्हाट डज द रबर शीट रिप्रेजेंट? नाउ यू शुड बी एबल टू एक्सप्लेन द मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग। जब हम रबर शीट से हम बलून्स को पुश करते हैं या पुश द रबर प्लास्टिक शीट से हम रबर को पुश करते हैं, देन वी ऑब्जर्व द बलून्स। डिड यू सी एनी चेंजेस बलून्स? यस, हम बलून्स में चेंजेस देखते हैं कि वो थोड़ा सा ऐसे स्क्रू हो जाता है। सो व्हाट डू द बलून्स इन दिस मॉडल रिप्रेजेंट? व्हाट डज द रबर शीट रिप्रेजेंट? नाउ यू शुड बी एबल टू एक्सप्लेन द मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग। सो दिस इज द फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस लेसन। इन द नेक्स्ट सेशन वी आर गोइंग टू स्टार्ट द न्यू पार्ट ऑफ दिस लेसन, न्यू टॉपिक ऑफ दिस लेसन, ब्रीदिंग इन अदर एनिमल्स, फ्रॉम पेज नंबर 115। आई होप दिस वीडियो विल हेल्प यू टू लर्न एट होम। स्टे होम, स्टे सेफ, कीप लर्निंग एंड वॉचिंग दिस वीडियो। स्टे ट्यून्ड टिल आवर नेक्स्ट सेशन। बाय बाय, टेक केयर, हैव अ जॉयफुल डे, हैव अ वंडरफुल डे।